शर्मिला होगा नथ में लगा लेना। जरा सी सांवरी है वो, जरा सी बावरी है वो सुरमे की तरह मेरी आंखों में ही रहती है। सुबह के ख्वाब से उड़ाई है, पलकों के नीचे छुपाई है। मानो न मानो तुम सोते सोते ख्वाबों में भी ख्वाब दिखाती है। मानो न मानो तुम परी है वो परी की कहानियां सुनाती है।